Is constant cough ruining your lifestyle? चाहे आप घर पर हो, ऑफिस में हो या फिर रिलैक्स करने की कोशिश कर रहे हो, काम पे फोकस करने से लेकर शाम को रिलैक्स करने तक, a cough can really mess up your mood. That's why I started using Cough Gulp. ये एक नॉन ड्राउजी कफ सिरप है जो आपको कफ से छुटकारा दिलाता है। कफ गल्प बना है कई आयुर्वेदिक हर्ब से, जैसे वासा, पुदीना, तुलसी एंड पीपली, ईच हैविंग मल्टीपल हेल्थ बेनिफिट्स। बस एक स्पूनफुल कफ गल्प एंड आई स्टार्ट फीलिंग दैट रिलीफ किक इन। आप भी ट्राई करिए कफ गल्प, ये खांसी को सुलाए, आपको नहीं।